ईडी ने जलालुद्दीन उर्फ जिहादी छांगुर बाबा और उसके सिंडिकेट्स के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया है। ईडी के सूत्रों के अनुसार छांगुर के सिंडिकेट से जुड़े 2 दर्जन बैंक खाते और 6 विदेशी बैंक खातों की गहन जांच की जाएगी। जांच में यह भी सामने आया कि छांगुर और उसके नेटवर्क से जुड़े लोगों की संपत्तियों की भी छानबीन की जाएगी। इसके अलावा जांच में यह भी पता चला कि अन्य देशों से प्राप्त होने वाली रकम की सोर्स और खर्च को लेकर ईडी ने अपनी जांच का दायरा बढ़ा दिया है। पता चला है कि विदेशी बैंक खातों से जुड़े लेन देन की जांच में कई कठिनाइयां आ रही हैं, लेकिन ईडी का दावा है कि यह मामला जल्द सुलझाया जाएगा। जांच में यह भी प्रमुख बिंदु है कि अन्य देशों से प्राप्त धन का इस्तेमाल कहां और किस उद्देश्य के लिए किया जाए। इसके अलावा छांगुर की तमाम काली कमाई वाली अवैध संपत्तियों पर बुलडोजर एक्शन जारी है। बता दें कि जिहादी छांगुर के खिलाफ सुदर्शन न्यूज ने लगातार सबसे पहले आवाज बुलंद करके उसके काले कारनामों को उजागर किया था और उसी का परिणाम है कि आज इस जिहादी गद्दार छांगुर को सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। और इस मौके पर धर्म योद्धा डॉक्टर सुरेश चौहानके जी ने क्या कुछ कहा, सुनवाते हैं आपको। छांगुर का आशियाना, मदरसा, अवैध सारी बिल्डिंगों को तोड़ा जा रहा है। ये वही छांगुर है जिसने सुदर्शन की बिल्डिंग को गिराने, सुदर्शन बंद करवाने और मुझे जेल भिजवाने की धमकी दी थी। 7 महीने पहले हमने इसका भंडाफोड़ किया था, तब पुलिस प्रशासन से लेके कोई ये मानने को तैयार ही नहीं था कि मोदी योगी का फोटो लगाने और झूठा नागपुर में अपना मुख्यालय दिखाकर, संघ से रिश्ता दिखाकर राष्ट्रवादी लोगों को दिशा भ्रमित करने का खेल खेलने वाला ये छांगुर पीर वास्तवतः देश का गद्दार, नमक हराम है। हमने 7 महीने पहले साहस किया, आज देश का सारा मीडिया उस पर बोल रहा है, तब कोई नहीं बोल रहा था, लेकिन कोई बात नहीं। मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि सुदर्शन कभी भी अनर्गल झूठे आरोप नहीं लगाता। अगर किसी की तरफ सुदर्शन चला है तो इसका मतलब वहां पर जरूर कुछ गलत है। यह पुनः साबित हुआ है। हमारा साथ देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सीधे चलेंगे मेरे सहयोगी रजत के पास। रजत, जिस तरह से ये जिहादी छांगुर जो है अपनी काली संपत्ति पर किस तरह से साम्राज्य स्थापित करके रखा था, सुदर्शन न्यूज ने इसको खबर को दिखाया और आज इसकी तस्दीक हो रही है। उसके तमाम संपत्तियों पर बुलडोजर चल के कैसे इसकी काली करतूत हमने सामने दिखाई और अब क्या कुछ अपडेट है, पूरे विस्तार से बताइए रजत। देखिए, आज दूसरा दिन है जब वहां पर बुलडोजर रही है और आज 9 बुलडोजर लगे हैं छांगुर की इस अवैध प्रॉपर्टी को बुलडोज करने के लिए। जो प्रॉपर्टी बनाई गई थी तकरीबन 3 एकड़ में, जिस इमारत को खड़ा किया गया था, जिसके अंदर सब ऐसे थे जो सरकारी जमीन के ऊपर कब्जा बनाए गए थे, तो उन सभी कमरों को बुलडोज किया जा रहा है। लगातार काफी मजबूती से पूरी बिल्डिंग बनी थी, इसलिए प्रशासन को समय काफी लग रहा है इन प्रॉपर्टीज को डिमोलिश करने में, क्योंकि काफी मजबूती से पूरी बिल्डिंग को खड़ा किया गया था। छांगुर से दूसरी तरफ पूछताछ हो रही है। पूछताछ के साथ साथ ये भी पता करने की कोशिश एटीएस की तरफ से की जा रही है कि बाकी जो अलग अलग देशों में जहां जहां छांगुर गया, जहां जहां से इस पूरे नेक्सस के लिए, लव जिहाद के लिए, लैंड जिहाद के लिए और धर्मांतरण के लिए, तीनों के लिए जहां से पैसा आता था, वहां पर कौन कौन आका है जिनके संपर्क में छांगुर था। पाकिस्तान की कई बार यात्राएं छांगुर ने की थी, तो वहां पे कौन कौन लोग थे जो उसके संपर्क में थे। कल जिस समय हम लोगों ने दोपहर में इस खबर को चलाया था कि अब ईडी भी इस पूरे मामले में इन्वॉल्व होने जा रही है, ईडी इस पूरे मामले की जांच करने जा रही है, क्योंकि बहुत बड़ा ट्रांजैक्शन है, तकरीबन 100 करोड़ से ज्यादा का ट्रांजैक्शन है जो छांगुर और छांगुर की कंपनियों के बीच में हुआ है। विदेश से छांगुर के पास पैसा आया और उस पैसे को अलग अलग जगह यहां पर बांटा गया। उस पैसे से छांगुर ने अपनी भी संपत्तियां खड़ी की और उसके साथ साथ उन लोगों को भी पैसा दिया जो हिंदू लड़कियों को धर्मांतरित करते थे, उनको इस्लाम में कन्वर्ट कराते थे। उसके लिए बाकायदा बोली लगती थी, जाति के आधार पर बोली लगती थी कि ब्राह्मण जाति की अगर लड़की है तो इतना पैसा मिलेगा, क्षत्रिय जाति की है तो इतना। इस तरीके से एक पूरा एक टैरिफ बना के रखा हुआ था कि किस किस लड़की के कन्वर्जन पर कितना पैसा मुस्लिम लड़कों को मिलेगा। तो ये जो पूरा नेक्सस था, जिसको सबसे पहले एक्सपोज सुदर्शन न्यूज ने किया था कि किस तरीके से एक बड़े स्तर पर पूरे देश के अंदर ये धर्मांतरण का जो पूरा रैकेट है वो यहाँ उत्तर प्रदेश के इस इलाके से बैठकर चलाया जा रहा है और इसका जो मास्टरमाइंड है वो छांगुर है उत्तर प्रदेश के अंदर, और वो पूरे देश में इस तरीके से पूरे नेक्सस को चला रहा था, जिसके एविडेंस के बिहाफ पर ही जिस समय हम लोगों ने इस प्रोग्राम को किया था, उस एविडेंस के बिहाफ पर ही छांगुर को सबसे पहले ये जो प्रॉपर्टी है इसको खाली करने का नोटिस दिया गया था कि ये सरकारी जमीन पर प्रॉपर्टी बनी हुई है। 2 नोटिस लगातार मई के महीने में दिए गए और उसके बाद अब बेदखली को लेकर ये जो बुलडोजर की कार्रवाई है ये पूरे देश के सामने है और लगातार वहां पर बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है। तो ये जो पूरा नेक्सस था छांगुर, जो पिछले कई वर्षों से लगातार चला रहा था, उसको सुदर्शन न्यूज ने महज 7 महीनों के अंदर जमींदोज कर दिया।
ये एक बुलडोजर वहां पर चल रहा है, बुलडोजर सुरेश चौवानके जी ने स्क्रीन पर चलाया था, जिसके बाद ये सारी कार्रवाई शुरू हुई और आज छांगुर जेल की सलाखों के पीछे है। उसके सारे मंसूबे जो उसने पाले हुए थे अपने आप को एक बहुत प्रभावशाली आदमी बनाने का, वो सब जमींदोज हो चुके हैं। एक समय जरूर था जिसमें छांगुर इतना प्रभावशाली था कि छांगुर के गेट पर बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ी होती थी, बड़े सफेद पोश लोग पहुंचते थे, क्योंकि छांगुर के पास पैसा था, पावर थी और बहुत बड़े बड़े कनेक्शन थे। लेकिन उन सारे कनेक्शंस को खत्म किया गया और खासतौर पर जब ये बात पूरी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की संज्ञान में आई थी, उसके बाद से छांगुर के ऊपर एक्शन की तैयारियां शुरू हो गई थी। एटीएस का एक पैटर्न होता है काम करने का, एक एक चीज को, एक एक डॉट्स को एटीएस कनेक्ट करती है। उन्हीं सारे डॉट्स को एटीएस ने कनेक्ट किया और कनेक्ट करने के बाद छांगुर तक पहुंची। इससे पहले भी जब छांगुर के ऊपर एक्शन होने की बात होती थी, जब छांगुर के ऊपर कार्रवाई होती थी, तो वो सीमा पार करके नेपाल की तरफ चला जाता था। तो इसलिए इस बार यह तय किया गया था कि छांगुर को पहले अपने इलाके में आने देना है, मतलब उसको अपने एरिया में आने देना है और उसके बाद उसको गिरफ्तार करना है। और इसीलिए इस बार जब हाईकोर्ट में पूरा मुकदमा छांगुर का चल रहा था और उसी में एंटीसिपेटरी बेल लेने के लिए छांगुर लखनऊ में था, तब उसको यहां से गिरफ्तार किया गया। तो एक बड़ी कार्रवाई जरूर है और एक बड़ा नेक्सस, जिसको आप कह सकते हैं कि ये सिर्फ इंटर स्टेट नहीं, इंटरनेशनल नेक्सस था, उस नेक्सस को खत्म किया गया है। और उसी के तहत अब एक के बाद एक सारी चीजें ये भी एक्सपोज हो रही है कि छांगुर को यहां पर कौन कौन ऐसे लोग थे जो समर्थन दे रहे थे, क्योंकि छांगुर कुछ एक दो दिन पनपा हुआ आदमी नहीं, सालों से इसने इस पूरे नेक्सस को चला के रखा था। सालों से करोड़ों रुपए की फंडिंग हो रही थी, सालों से यहाँ पर लोग धर्मांतरित हो रहे थे, लेकिन किसी ने किसी तरीके की कोई इस पर संज्ञान न लेने की कोशिश की और ना ही कोई कार्रवाई करने की कोशिश की। योगी सरकार में भी आप समझिए कि कार्रवाई होते होते 8 साल लग गए। उससे पहले की जो सरकारें थी, चाहे वो समाजवादी पार्टी की सरकार रही हो या बीएसपी की सरकार रही हो, उन सरकारों में भी छांगुर के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई, अलबत्ता उसको और प्रोत्साहित किया गया। तो ये तमाम सारी चीजें हैं जो पिछली सरकार में हुई और उसके बाद अब जिस तरह की कार्रवाई हो रही है वो पूरा देश देख रहा है। और एक के बाद एक आज जो एक्शन हो रहा है इस प्रॉपर्टी के ऊपर, तो जैसे जैसे बुलडोजर आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे नई नई चीजें सामने निकल के आ रही हैं। जो वॉशरूम छांगुर ने बनवाया था, इंटरनेशनल जो चीजें होती है, इक्विपमेंट्स होते हैं, वो वहां पर लगे हुए थे, विदेशी कंपनियों के इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं, घोड़े पाले हुए हैं, जर्मन शेफर्ड कुत्ते पाले हुए हैं। तो मतलब एक तो जो लैविश लाइफ होती है वो छांगुर वहां पर जी रहा था और उसी पैसे से जी रहा था। जो पैसा उसको इस्लामिक कंट्री से आता था, हिंदुस्तान के अंदर धर्म परिवर्तित कराने को लेकर, कन्वर्जन कराने को लेकर, वो जो पैसा आता था, उस पैसे से छांगुर एक ऐसी लैविश लाइफ जी रहा था जिससे वो दूसरों को प्रभावित भी करता था। और ये देखिए, अगर तुम इस्लाम में कन्वर्ट हो गए तो तुमको इस तरीके की जिंदगी जीने को मिलेगी। तो ये तमाम ऐसी चीजें थी जिनको अब क्रैकडाउन किया गया है और इस समय अब एक बड़ी कार्रवाई छांगुर के ऊपर इसमें हो रही है। बिल्कुल, निश्चित तौर पर ये बड़ा एक्सपोज हमने पूरा भांडा किया है और उसके बाद अब ईडी ने भी अपना दायरा बढ़ाया है और कई पहलुओं पर महत्वपूर्ण जांच पूछताछ चल रही है। बहुत बहुत धन्यवाद रजत, तमाम जानकारी साझा करने के लिए।